रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए। योर सेकंड सेशन। अभी कैसा लग रहा है आपको? पहले से रिलीफ है काफी। पहले क्या क्या प्रॉब्लम आ रही थी आपको इसमें? पहले लेग पेन जा रहा था, अपर बैक में पेन था और यही था दोनों चीजें। चल पाने में, चलने में दिक्कत हो रही थी काफी ज्यादा। अभी आपको फिलहाल पेन बर्निंग हो रहा था पूरे लेग में, हाफ लेग में बर्निंग था। अभी कैसा है उसके बाद में पहले वाले से? अब लेग में बर्निंग बंद हो गया है, चलने में प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। ये वाला पेन कम्प्लीटली क्योर सा हो गया है काफी। और अभी पेन है जो आपको ज्यादा लोअर बैक में? ओनली टेल बोन जो एरिया है ना, जो जॉइंट है ना अपना, यहाँ से जॉइंट स्टार्ट होता है सिर्फ। हाँ ये सिर्फ जॉइंट में भी लेफ्ट साइड जो होता है ना, वहाँ पे कोई नर्व है, वो जो एस चलती है ना तो महसूस होता है कि वो पेन कर रही है, इरिटेट कर रही है। इस पे आइए, पहले आपका एक असेसमेंट करता हूँ वापस, फिर आपको अलाइनमेंट करता हूँ। ओके सर। अलाइनमेंट करके हम देखते हैं हमें क्या चेंजेस होता है। हाथ दोनों पीछे साइड में ले लीजिए मैम, रिलैक्स कीजिए। लूज कीजिए मैम, बिल्कुल। सांस लीजिए, छोड़िए। सांस लीजिए, छोड़िए। ये दर्द है? यहीं से दर्द नीचे जा रहा है। ये इधर ऊपर दर्द आ रहा है? ये वाला पेन नहीं आ रहा, यहां नहीं आ रहा ना ऊपर, ये वाला यहां है। लेग्स स्ट्रेट कीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए। थोड़ा सा नीचे शिफ्ट हो जाइए आप। सांस लीजिए, छोड़िए। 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 रिलैक्स। ये वाला पेन है? सांस लीजिए, छोड़िए। रिलैक्स। सीधा लेट जाइए ना, मैं करता हूँ। रिलैक्स। नेक के पीछे हाथ लाइए, रिलैक्स, छोड़िए। सांस लीजिए, छोड़िए। मोर टाइम, छोड़िए, छोड़िए। बस, रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए। रिलैक्स। नेक को रिलैक्स कीजिए। ये वाला पैर फोल्ड कीजिए, स्ट्रेट। सांस लीजिए, छोड़िए। वन मोर टाइम, सांस लीजिए, छोड़िए। डिकम्प्रेस। नेक उस तरफ टर्न कीजिए, नहीं इधर नहीं, उस तरफ, लेफ्ट साइड। हाँ, छोड़िए। वन मोर टाइम। स्ट्रेट लेटिए। सांस लीजिए, छोड़िए। सांस
सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, खोल, बाहर खोलिए, खोलिए, खोलिए और खोलिए, खोलिए, पास लाइए दोनों पैर को, पास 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 पास, खोलिए और खोलिए और खोलिए, खोलिए खोलिए खोलिए, खोलिए पैर बाहर, बाहर खोलिए, बाहर खोलिए, बाहर खोलिए, आई नो, खोलिए, सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, बैठिए उधर फेस करके, 1 2 relax, loose, breathe in, breathe out, breathe out, relax, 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 this hand, okay, wait, I know, ये वाला दर्द है, हाथ खोलिए, यहाँ रखिए हाथ, हाँ, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, नेक्स्ट वॉक, हाथ खोलिए, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक कीजिए, एल्बो आगे टच कीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, बस, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, लूज छोड़िए, लूज, वॉक करिए अभी। मेरा नाम रेनू चौहान है और मैं बांसुर अलवर से आई हूँ और मुझे 3 या 4 साल से मुझे लेग में पेन है और अपर बैक में पेन था और अभी मेरा सेकंड सेशन है आज और सेकंड सेशन के बाद मुझे लेग पेन में काफ़ी रिलीफ हो गया है, अपर बैक पेन भी कम हुआ है काफ़ी। और मैं डॉक्टर पंकज चौधरी के पास आई थी और इसके बारे में मुझे गूगल से पता चला था।